Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat. Dear students, this is question number 5, first year English. This is translation. So the question begins like, translate any 5 of the following sentences into English. So from 2019 to 2014, I have arranged comparatively both translations from Urdu to English. So this is the file on which I have selected certain text from the past papers 2019. This is 2019. Dhobi ka kutta na ghar ka na ghat ka. Jaise ke maine aapko pehle bhi bataya tha, as I have earlier told you that there are two types of sentences. One is proverb and the second is the literal translation. So the first sentence is a proverb, dhobi ka kutta na ghar ka na ghat ka. It may be literally translated, but better that it should be given a general concept. A washerman's dog is of no use for home or for wharf. Second, natija nikalne se pehle wo mulk chhod chuka tha. He had left the country before the announcement of the results. Or dusra ye hai ki he had left the country before the results were announced. Dono hi theek hain, dono mein se koi bhi aap kar sakte hain. Hum ek puraman, hum ek aman pasand qaum hain. We are a peace loving nation. Isi tarike se wo do ghante se padhai kar raha hai. Asal mein ye jo Urdu jo likhi hai, asal mein wo do ghante se padhta raha hai. Asal mein translation iski yun honi chahiye. So I have been studying for 2 hours. Yeah, he has been studying for 2 hours. Khuda tumhe kamyab kare. So there are two sentences I have written. May you succeed or may Allah grant you success. Both are correct. Kya wo har roz yahan aata hai? Does he come here every day or does he come here daily? अगर आप चाहें तो यहाँ रुक सकते हैं. You may stay here. ये भी ठीक है. और अगर आप चाहें, or if you wish, you may stay here. So this is the 2019. Now 2018. This is 2018. परहेज इलाज से बेहतर है. Prevention is better than cure or treatment. मैं जैसे ही घर पहुँचा, बिजली चली गई. As soon as I reached home, the light went off. So both are in the past tense. Then, kya aapko office pahunchne mein ek ghanta lagta hai, to aap yahan dekhte hain ki present simple tense hi indicate karta hai. Does it take you an hour to reach your office? Ya aap ye keh sakte hain, to reach ki jagah yahan se start kar sakte hain, to get to your office. जैसा करोगे वैसा भरोगे. As you sow, so shall you reap. अपने बड़ों की इज्जत करो. Respect elders, this is very simple. और इस तरीके से लिख सकते हैं, do respect your elders. इस तरीके से अगर तुम मेहनत करते कामयाब हो जाते. ये कंडीशनल सेंटेंस है. If you work hard, you would succeed. और इस तरीके से लिख सकते हैं, you would succeed if you worked hard. If क्लास को पहले भी लिख सकते हैं और if क्लास को यानी मैन क्लास से भी स्टार्ट किया जा सकता है और if क्लास को लेटर स्टेज पे भी लिख सकते हैं. और फिर ये दोबारा इस ईयर में आई मीन 2018 में दिस हैज़ रिपीटेडली बीन इंक्लूडेड. अ वॉशर्स मैनस डॉग इज़ ऑफ नो यूज़ फॉर होम और फॉर वॉफ. तो ये सेकेंड टाइम रिपीट हुआ है. अब हम देखते हैं 2017 में. अगर तुम मेहनत करोगे तो कामयाब हो जाओगे. अगेन ये कंडीशनल क्लाज है. इफ़ यू वर्क हार्ड यू वुड सक्सीड. मैं 2 बरसों से मेहनत कर रही हूँ.
तो ये भी होना चाहिए मैं दो बरसों से मेहनत करती रही हूँ असल में. तो आई हैव बिन वर्किंग हार्ड फॉर 2 years. मुसलमान हमेशा सच बोलता है. अ मुस्लिम ऑलवेज स्पीक्स ट्रूथ, जो कि आजकल नहीं बोलता. वालदेन की अतात करो, ओबे योर पेरेंट्स. मेहनत कामयाबी की कुंजी है. हार्ड वर्क, या इसको हम टॉयल भी कहते हैं, TOIL. हार्ड वर्क इज द की टू सक्सेस. और ज़रूरत ईजाद की माँ है. नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन. वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है. तो दो तरीक़ों से है जो स्टूडेंट थोड़ा अच्छा लिख सकते हैं. पैट्रियाटिज़म इज़ पार्ट ऑफ फेथ. और जिसे पैट्रियाटिज़म याद ना रहे तो लिख सकते हैं लव ऑफ कंट्री इज़ पार्ट ऑफ फेथ. तो बोथ आर करेक्ट. नेक्स्ट, डबल सवारी पर पाबंदी उठा ली गई है. बैन हैज़ बिन लिफ्टेड अगेंस्ट डबल पिलियन राइडिंग. या दूसरे तरीके से लिख सकते हैं, रिस्ट्रिक्शंस अगेंस्ट डबल राइड ऑफ मोटरसाइकिलिंग हैज़ बिन लिफ्टेड. तो दोनों ही ठीक है. नेक्स्ट, कल सुबह से बारिश हो रही है. इट हैज़ बिन, ये भी होना चाहिए, कल सुबह से बारिश होती रही है. इट हैज़ बिन रेनिंग सिंस प्रीवियस मॉर्निंग या सिंस यस्टरडे मॉर्निंग. और इसी तरीके से ईमानदारी एक बेहतरीन हिकमत अमली है. तो ये भी तकरीबन प्रोवर्ब है, ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी. ये जो मैंने कलर दिए हैं, इसका मतलब है किसी और ईयर में भी ये आ चुका है. जब मैं खाना खा रहा था टेलीफोन की घंटी बजी. तो दोनों पास्ट टेंस में, ये प्रोग्रेसिव पास्ट टेंस है और ये सिंपल पास्ट टेंस है. फोन बेल रैंग व्हाइल आई वाज हैविंग फूड, या आप इसमें फूड में लिख सकते हैं व्हाइल आई वाज हैविंग लंच या डिनर. इसी तरीके से अपनी चादर देख कर पाँव फैलाओ, इसका मतलब ये प्रोवर्बियल है. कट योर कोट अकॉर्डिंग टू क्लॉथ. लास्ट वन, 2014. परहेज इलाज से बेहतर है. ये भी रिपीट हुआ है, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, या फिर ट्रीटमेंट. मैंने जैसे ही कंप्यूटर चलाया लाइट चली गई. लाइट वेंट ऑफ एज सून एज आई स्विच ऑन कंप्यूटर. आप ये भी कह सकते हैं एज सून एज आई स्विच ऑन कंप्यूटर द लाइट वेंट ऑफ. उसके बाद फिर आप कॉमा डालना पड़ेगा. काश वो बुरी आदतों से बाज आ जाए. आई विश दैट ही डिटेस्टेड फ्रॉम बैड हैबिट्स, या फिर आई विश दैट ही रिफ्रेंड फ्रॉम बैड हैबिट्स. सारे चैनल एक घंटे से एक ही खबर चला रहे हैं. ऑल द चैनल्स कंटिन्यू एयरिंग द सेम न्यूज. मुझे कॉलेज पहुंचने में तकरीबन आधा घंटा लगता है. इट टेक्स मी हाफ एन आवर टू गेट टू माई कॉलेज, या इट टेक्स मी हाफ एन आवर टू रीच टू माई कॉलेज. सो दिस इज द एंड ऑफ ट्रांसलेशन. आई होप इट इज़ गोइंग टू बेनिफिट यू क्वाइट अलॉट, एंड विश यू गुड लक फॉर योर पेपर. थैंक यू.